morning students. Today we'll study equipotential surface, okay, and its properties also. Okay, so what is equipotential surface? Any surface which has same electrostatic potential at every point on it means ये एक इक्विपोटेंशियल सरफेस है. दिस इज डायग्राम फॉर इक्विपोटेंशियल सरफेस. अगर इसके सभी पॉइंट पे पोटेंशियल अगर सेम है ना, तो दिस फॉर्म्स एन इक्विपोटेंशियल सरफेस. ये इसको ज्वाइन करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, इक्विपोटेंशियल सरफेस. फाइन, इट बिकम्स इक्विपोटेंशियल सरफेस. So, any surface which has same electrostatic potential at every point on it is known as equipotential surface. Means potential की value चाहे कहीं भी पकड़ो, यहाँ वहाँ कहीं भी potential की value same होगी, then it is known as equipotential surface. Okay? For single charge के लिए equipotential या potential उस surface पे कितना होगा, तो 1/4 पे एप्सिलॉन इनटू क्यू बाय आर, दिस इज पोटेंशियल ड्यू टू अ सिंगल पॉइंट चार्ज. यस, वही होगा, है ना. नाउ सी, फॉर पॉइंट चार्ज, एक पॉइंट चार्ज अगर मतलब एक पॉजिटिव चार्ज है तो उसकी वजह से जो पोटेंशियल इक्विपोटेंशियल सरफेस कैसा बनेगा, स्फेरिकल बनाना. यस, सो इट विल बी स्फेरिकल. एंड फॉर लाइन चार्ज इट इज सिलेंडर, सिलेंड्रिकल शेप. लाइन चार्ज मीन्स वी हैव डन अ डेरिवेशन इन फर्स्ट चैप्टर, जिसमें एक लाइन चार्ज था. यस, एप्लीकेशन ऑफ गॉस थ्योरम में, तो उसमें सिलेंड्रिकल फील्ड बना था ऐसा. दिस इज लाइन चार्ज एंड वी हैव गिवन अ चार्ज टू इट. तो इसके अराउंड इस तरह से कंसेंट्रिक सर्कल्स बनेंगे. जब इनको ज्वाइन करेंगे तो इट बिकम्स अ सिलेंडर. यस, सो इट फॉर्म्स अ सिलेंडर. दस, if all points at the same potential are joined, then an equipotential surface is formed. सभी potential बराबर potential वाले surface को अगर join करेंगे, है ना, तो it forms an equipotential surface. Okay, so this is equipotential surface. Let's say its properties now. The properties of equipotential surface. Okay, so first property. They do not intersect each other like electric field. Okay, means if they will intersect each other, they will be two directions of equipotential surface, which is not possible. तो इसकी equipotential surface की direction क्या है पता चलेगा. Okay, fine. So they do not intersect each other. You can write further, if they do so, there will be two directions of equipotential surface, which is not possible. The second point, okay, these are closely spaced in the region of strong field, which is electric field. Okay, means अगर strong field है तो इनके region जो है बहुत पास होंगे. And widely spaced in weak electric field. और अगर weak है तो दूर में फैलेंगे, है ना, ठीक है. Number three, this will tell you direction. These are directed from higher potential to lower potential. Higher potential to lower potential means higher potential is positive, lower potential is negative. That means the same thing, positive to negative. बस बोलने का तरीका थोड़ा सा बदल गया, higher potential to lower potential. ठीक है. Now last point, no work is required to move a test charge on an equipotential surface. अगर सरफेस इक्विपोटेंशियल है, हर जगह पोटेंशियल सेम है, तो चार्ज को कहीं भी रखो, नो वर्क विल बी डन, क्योंकि हर जगह सेम अमाउंट ऑफ पोटेंशियल है ना. जब सेम अमाउंट ऑफ पोटेंशियल है तो हम लोग कोई वर्क ही करना नहीं पड़ेगा, है ना. देर विल बी नो वर्क डन, है ना, कहीं भी मूव करो आराम से हो जाएगा. नो वर्क विल बी डन इन दैट केस. ओके, सो दीज आर दी प्रॉपर्टीज. द नेक्स्ट टॉपिक इज potential energy of a single charge in external field. Now we'll see the potential energy, okay, of single charge when it is placed in any external field. Okay, so potential energy of a single charge q, we are considering the charge as q at a point with position vector r. Position vector is r, okay.
this is our position vector. Position vector means the distance between the charge and the point which you are considering. Okay, we have already seen about position vectors. Okay, in an external field E is equals to Q into Vr. Q into Vr, this is potential energy. Potential energy is denoted by U, capital U, is equals to Q into Vr. Now what is this Vr? Where Vr is potential at that point due to external field E. Okay, means ये वी आर जो है पोटेंशियल है. वी मीन्स पोटेंशियल, आर मतलब उसका डिस्टेंस में कितना पोटेंशियल है एट दैट पॉइंट ड्यू टू एक्सटर्नल फील्ड ई. एक्सटर्नल फील्ड ई है उसकी वजह से कितना पोटेंशियल हो रहा है. ओके, नाउ दिस इज फॉर सिंगल चार्ज सिस्टम. ओके, व्हेन वी कंसीडर फॉर मोर देन वन, सपोज वी कंसीडर टू चार्ज सिस्टम. ओके, सो फॉर अ सिस्टम ऑफ टू चार्ज क्यू वन एंड क्यू टू, पोटेंशियल एनर्जी इज गिवन एज. अब देखो दो सिस्टम है तो दो चार्ज है क्यू वन क्यू टू, दे आर प्लेस्ड एट अ डिस्टेंस आर वन एंड आर टू. ठीक है, सो फर्स्ट विल बी क्यू वन, है ना, क्यू हो गया क्यू वन और वी इंटू आर वन क्योंकि डिस्टेंस आर वन है, प्लस क्यू टू इंटू वी आर टू, जैसा ही है वैसा ही है भी, प्लस द पोटेंशियल बिटवीन द टू चार्जेस. ठीक है, दो चार्ज आ गए हैं तो उनके बीच में पोटेंशियल डेवलप होगा. तो 1/4 पे एप्सिलॉन नॉट क्यू वन क्यू टू बाय आर वन टू, दिस इज नॉट फोर्स, दिस इज पोटेंशियल. ठीक है, शुरू में हम लोग देखे हैं. ठीक है, व्हाट इज पोटेंशियल, वहां पर हम लोग क्यू बाय आर आ गया था. यस, व्हाई, बिकॉज अनदर चार्ज वॉज देयर विच वी हैव कंसिडर्ड एज वन कूलम और यूनिट यूनिट चार्ज. ओके, यूनिट चार्ज कंसिडर किए थे तो वहां पर क्यू टू नहीं था, है ना. नाउ हियर वी हैव क्यू वन एंड क्यू टू बोथ, रिमेंबर दिस थिंग. ओके, सो दिस वॉज द पोटेंशियल एनर्जी ऑफ अ चार्ज और सिस्टम ऑफ चार्ज इन एक्सटर्नल फील्ड. सो ओके, थैंक यू.